अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके साथ चिकन टिक्का बिरयानी की रेसिपी शेयर करूंगी। सो लेट्स स्टार्ट। हाफ के जी चिकन लेंगे, इसमें 2 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल ऐड करेंगे, 2 टेबलस्पून टिक्का मसाला ऐड करेंगे, वन टेबलस्पून गार्लिक ऐड करेंगे, 3 टेबलस्पून योगर्ट ऐड करेंगे, 2 टेबलस्पून लेमन जूस ऐड करेंगे, 1 टेबलस्पून सोया सॉस ऐड करेंगे, 1 टीस्पून टर्मरिक पाउडर ऐड करेंगे, अकॉर्डिंग टू टेस्ट सॉल्ट ऐड करेंगे, 1 टीस्पून रेड चिली ऐड करेंगे। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करके 1 घंटे के लिए चिकन मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। 3 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे, 5 लार्ज ऑनियन को कट कर लेंगे और इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अच्छे से फ्राई होने के बाद इनको ब्लेंड कर लेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के करेंगे, अच्छी तरह से कर लेंगे इनको। अच्छे से चिकन मैरिनेट हो चुका है, अब इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद इसे 20 मिनट्स के लिए लो फ्लेम करके कवर करके रख देंगे चिकन को, ताकि चिकन अच्छे से कुक हो जाए। कुक होने के बाद चिकन का पानी ड्राई अच्छे से कर लेंगे, हाई फ्लेम कर देंगे एंड देन टेक आउट द चिकन। पोटैटोस को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद इसे 10 मिनट्स के लिए कवर करके रख देंगे, ताकि ये भी अच्छे से कुक हो जाए। टमाटो का पेस्ट ऐड कर देंगे, हाई फ्लेम करेंगे और इसका पानी ड्राई करते रहेंगे। साथ ही इसमें टमाटो पेस्ट ऐड कर देंगे। मैरिनेट चिकन के जो स्पाइसेस रह गए थे वो भी ऐड कर देंगे। अच्छे से इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। अकॉर्डिंग टू टेस्ट टैमरिंड ऐड कर लेंगे। देन अब इसमें फ्राई पोटैटोस ऐड कर देंगे और इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चिकन को ऑयल का स्मोक दे लेंगे और 10 मिनट्स के लिए कवर करके रख देंगे। मसाला अच्छे से रेडी हो चुका है, अब इसको कवर करके रख देंगे। अब चावल बॉईल करने के लिए पानी अच्छे से गर्म हो चुका था, इसमें चावल ऐड करने के बाद 1 टीस्पून सॉल्ट ऐड किया। अकॉर्डिंग टू टेस्ट सिनामन ऐड करेंगे, जिसे दालचीनी कहते हैं। बे लीव्स ऐड करेंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट, मीन्स तेज़पत्ता। अकॉर्डिंग टू टेस्ट क्लोव्स ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चावल अच्छे से बॉईल कर लेंगे। अच्छे से चावल बॉईल हो चुके थे। बॉईल करने के बाद चावल ऐड करेंगे, इस पर चिकन के पीसेस ऐड कर देंगे, मसाला ऐड कर देंगे, अच्छे से स्प्रेड कर देंगे हर तरफ। अगेन चावल ऐड कर देंगे, फ्राई ऑनियन ऐड कर देंगे और फूड कलर ऐड कर देंगे। 20 मिनट्स के लिए कवर करके लो फ्लेम पर रख देंगे। सो फाइनली चिकन टिक्का बिरयानी रेडी हो चुकी है। आई होप आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अपनी फैमिली के साथ इसे एंजॉय कीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।